Welcome to my channel Stocks Galaxy. Let's have a bright investment journey together. Friends, if you are new to the channel, please subscribe to it. So friends, आज आपको बताऊंगी आईटी सेक्टर की टियर 2 की सबसे बेस्ट कंपनी जो ग्रोथ लीडर बन गई है और सबसे टॉप पिक बन गई है मार्केट एक्सपर्ट्स की। फ्रेंड्स, कंपनी ने लास्ट 1 ईयर में 117.96% के रिटर्न्स दिए हैं और इवन इसके क्वार्टरली रिजल्ट्स बहुत अच्छे आए हैं सितंबर क्वार्टर के, जिसमें इसने बीट किया है एस्टिमेट्स को। कंपनी की आने वाले 3 साल में अकॉर्डिंग टू द मैनेजमेंट एक्सपर्ट्स डिमांड बहुत स्ट्रांग रहने वाली है, जिसके चलते स्टॉक इज़ लाइकली टू परफॉर्म इवन मोर बेटर। सो फ्रेंड्स, स्टॉक को कंसिडर कर सकते हैं अपने पोर्टफोलियो के लिए। हाउएवर वैल्यूएशन एक्सपेंसिव है, तो आप थोड़ा सा डिप्स में बाय कीजिए स्टॉक को। एंड द स्टॉक इज नन अदर देन लार्सन एंड टूब्रो इन्फोटेक लिमिटेड। फ्रेंड्स, इस तरह के लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए प्लीज सब्सक्राइब टू स्टॉक्स गैलेक्सी। थैंक यू सो मच।